एक बार एक लड़की एक डॉग को जंगल में सुबह सुबह घुमा रही थी। तभी वह डॉग रुक कर पेड़ पर पेशाब करता है और वहाँ पर से कुछ लोग जा रहे होते हैं तो वह लड़की सबसे हाय बोलती है। तभी वह डॉग दूसरी साइड जाकर पोटी करता है और फिर आगे जाने लगता है तो वह लड़की भी उसके पीछे पीछे जाने लगती है। तभी वह लड़की देखती है उस डॉग की पोटी एक आदमी के पैर में ही लग जाती है तो वह आदमी गुस्सा कर लकड़ी से पोटी को हटाने लगता है। लेकिन इसके बाद जो उसे देखकर आप चौंक जाओगे। लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर से करना। आपका एक लाइक हमें अगली वीडियो बनाने में बहुत ही ज्यादा मोटिवेट करता है। उस डॉग के ऊपर एक बड़े से आदमी का पैर चला जाता है तो वह आदमी भी वैसे ही लकड़ी से डॉग को हटाने लगता है।